कई बार सांस लेते वक्त इंसान के लंग्स में हवा भर जाती है, जिससे सीने और पेट के बीच के हिस्से जिसे डायफ्राम कहते हैं इसमें कंपन होता है, जिससे डायफ्राम सिकुड़ जाता है और सांस लेने का फ्लो टूट जाता है। कुछ टाइम तक इसमें एक थरथराहट होती रहती है, जिससे हिचकी आने लगती है। जब कोई भूख से ज्यादा खाना खा लेता है तब पेट में गैस बनने से, या जब कोई बिना चबाए खाने को सीधा निगलने की कोशिश करता है, उससे भी हिचकी आने लगती है। हिचकी के दौरान आने वाली आवाज का संबंध वोकल कॉर्ड से है। डायफ्राम सिकुड़ने की वजह से वोकल कॉर्ड कुछ वक्त के लिए बंद हो जाती है, जिससे मुंह से हिचकी की आवाज आने लगती है।